ये हम लोग चित्रे फ्रेंड्स चित्रे पहुंच गए। अभी हम लोग, आपका नाम बोलिए। पूर्णा सर इधर बैठा है। ये है हाट। ये एक रूम है रहने के लिए, बहुत बड़ा रूम है, कम से कम 15-20 तो आ ही जाएगा। ये किचन है, ये किचन है। ये दूसरा बाहर जाने का रास्ता। ये टॉयलेट और ये है और एक रूम रहने के लिए। अभी इसका बालकनी भी है। यह है बालकनी। इधर भी कम से कम 25-30 तो आ ही जाएगा। ये बाहर का रास्ता, पहले ये भी एक रूम था। ये पीछे का व्यू, रूम का पीछे का व्यू।